वर्तमान आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र देला एक बड़ सूचना। आगामी 3 घंटा मध्य वर्षा और वज्रपात को नहीं सतर्क रुहंतु। 6 जिला पाणीपाग विभाग पक्षर ऑरेंज वार्निंग जारी कर तेबे से 6 जिला मध्य केउ जिले में अधिक मात्रा वर्षा पता नहीं वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ताले लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में विभिन्न स्थान में वज्रपात और वर्षार संभावना रही। आगामी 3 घंटा मध्य राज्य में 6 जिले में वज्रपात और वर्षा पवन नहीं संभावना थिबा बेले पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना एवं ऑरेंज वार्निंग जारी कर भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर जारी कर सूचना अनुसार आगामी 3 घंटा मध्य ढेंकानाल, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा और कटक जिले में वज्रपात और वर्षा नहीं 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही जमापड़ी। एथिपाई 6 जिला ऑरेंज वार्निंग जारी करथिला बेले से लोक मानक सतर्कता कर दिया जायछि। अन्य पक्षरे एही समय मध्य अर्थात एही 3 घंटा मध्य मयूरभंज, कंधमाल, बौद्ध, बलांगीर, नयगढ़, केन्दुझर, गजपति, नुआपड़ा एवं अनुगुल जिले में किछि स्थान में वज्रपात और वर्षा होबार संभावना होता बेले यह सब जिला को सतर्कता जारी कर एणु वज्रपात रक्षा पाइबा लोक मानक एही समय घर न बाहर निरापद स्थान को स्थानांतर होगापाई पाणीपाग केन्द्र पक्षर परामर्श दि जाए। आपण मैंने अलर्ट रुहतु। तो यह आज मुख्य खबर। आपण मैंने क्यों जिले आम वीडियो को देखुं, आपण अंचल में वर्षा और खरार परिमाण क्यों भाई रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। जदि वीडियो आपको भल लगी थाए वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप नुआ प्रथम थर आम चैनल आप वीडियो देखुं ताल चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखते, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वागत ओडिशा।